बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन जी नाज़रीन अज जिला मंडी बहाउद्दीन ते पिंड मदरे दे विच इमरान साजिद रांझा के डेरे ते मौजूद हाँ जी नाज़रीन तुसीं इस तो पहले बड़े बड़े मुकाबले वेखे होणगे बड़े खेल वेखे होणगे मगर नाज़रीन अज असीं तुहानूं ट्रैक्टरां दा मुकाबला विखाण जा रहे हैं जो कि बड़ा दिलचस्प मुकाबला होएगा। इंशाअल्लाह तुहानूं बड़ा मज़ा आएगा, बड़ी दिलचस्प वीडियो बनने वाली है। इंशाअल्लाह नाज़रीन साडे नाल रहो। जी नाज़रीन इमरान साजिद रांझा साहब पेशे के लिहाज नाल एक जिमीदार ने जिमीदार होने के नाल इन्होंने मुख्तलिफ किस्म का शौक पाल रखा है। रांझा साहब असीं तुहानूं बड़ा कामयाब मुकाबला मुनक्कद करवाने और कामयाब होने ते मुबारकबाद पेश करने हैं। खैर मुबारक। तो रांझा साहब सब तो पहले ये दसो कि तुसीं इतना बड़ा मुकाबला करवा मारिया है, तो रांझा साहब तुहानूं आइडिया कित्थों आया है? जी असी ये मुकाबले ट्रैक्टरां दे वेख के सिखां दे वेख के उतों सानूं शौक पैदा होया और साडा बकायदा चैलेंज है पंजाब दियां सिखां इंडिया दियां जो साडा मुकाबला करना होवे ते असी हाज़र हाँ, कोई प्रॉब्लम नहीं। ते रांझा साहब तुहाडे कोल जिस तरह ट्रैक्टर वो भी इस कंपनी का ट्रैक्टर है, ये जार दे ट्रैक्टर है, ये तुहाडे अपने भाई कोई खास ट्रिक है या फिर तुहाडा कोई ट्रैक्टर का जो इंजन है वो कोई पावरफुल है? ये ड्राइवर जुद्दा है, ट्रैक्टर नहीं जुद्दा। ट्रैक्टर सारे इंजन इक्को जिहे ही होंदे ने, ट्रैक्टर सारे एक ही ने। ये ड्राइवर का कमाल होंदा है, सारा ड्राइवर का कमाल है जी। रांझा साहब आइंदा भी कोई मुकाबला कराने का इरादा रखते हो? जी इंशाअल्लाह 1-2 माह तक आइंदा इस मुकाबला कराने। अच्छा ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੱਥੋਂ ਦੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਹਿੱਸਾ ਲੈ ਸਕਦੀਆਂ? ਜੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਇੰਡੀਆ ਦੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਹਿੱਸਾ ਲੈ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀਆਂ ਲੈ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੌਕੀਨ ਹਜ਼ਰਾਤ ਹਨ ਉਹ ਸਾਰੇ ਹਿੱਸਾ ਲੈ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰੇ ਇੰਡੀਆ ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਚੈਲੰਜ ਹੈ ਕਿਸੇ ਟਰੈਕਟਰ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ। ਰਾਂਝਾ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਤਣ ਵਾਲੇ ਵਾਸਤੇ ਇਨਾਮ ਕੀ ਰੱਖੇ ਆ ਜੀ? ਜੀ ਅਸੀਂ ਮਾਝ ਇਨਾਮ ਰੱਖਿਆ ਜੀ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜੀ, वो असी आप ही विन भी किया है, आप ही माज ले भी लईए इनाम। चलो जी माशाअल्लाह बड़ी गल है जी, बड़ी खुशी की बात है जी। नाज़रीन तुसीं ट्रैक्टरों का मुकाबला वेखिया ते इमरान साजिद रांझा साहब दी गल्लां सुनिया। उम्मीद करने तुहानूं वीडियो बहुत पसंद आई होएगी। इस दे नाल ही मियां ज़ुल्फिकार लैंदे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।